क्रोएशियन ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर राइमैक की नेवेरा वर्ल्ड्स फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक कार बन चुकी है। टू कंप्लीट द फास्टेस्ट लैप ऑफ 28.265 किलोमीटर जर्मन रेस ट्रैक नर्बर्गरिंग सिचुएटेड एट ग्रीनलैंड पैलेटिनेट, नेवेरा ने एक न्यू 0 to 400 किलोमीटर पर आवर का बेंचमार्क एस्टैब्लिश किया बाय कवरिंग द लैप इन ड्यूरेशन ऑफ 7 minutes 5.298 सेकेंड्स, जो कि 20 सेकेंड्स फास्टर है पिछले रिकॉर्ड से। ये रिकॉर्ड टेस्ला मॉडल एस प्लेड ने बनाया था इन अ ड्यूरेशन ऑफ 7 minutes 25.231 सेकेंड्स। इसके अलावा सेम डे इसने 22 एक्सेलरेशन एंड ब्रेकिंग रिकॉर्ड्स भी बनाए। राइमैक नेवेरा इज पावर्ड बाय अ 1427 किलोवाट आवर बैटरी पैक जो कंबाइंड 1914 हॉर्स पावर और 2360 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करती हो।